हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। जैसे कि मैं पिछले वीडियो में बताया था कि रियलिस्टिक हेयर एंड बियर्ड कैसे स्केच किया जाता है। जो आज का वीडियो है वो दिखने में सिंपल है, लेकिन हम लोग उसमें डिटेलिंग करने के लिए पहले अपने हाथ को मजबूत करना होता है। और जो मैं पिछले वीडियो में दिखाया था हेयर एंड बियर्ड का, उसमें थोड़ा हार्ड लगता है क्योंकि उसमें डिटेलिंग ज़्यादा है और उसमें हम लोग को डिटेलिंग करने के लिए हाथ को बहुत मजबूत करना ज़रूरी है। और ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बिगिनर्स है, एकदम शुरुआत कर रहे हैं, जो लाइनिंग का प्रैक्टिस करता है, जो आउटलाइन का प्रैक्टिस करता है, उन लोगों के लिए है जिसका हाथ अभी तक मजबूत नहीं हुआ। और लाइनिंग शेप के लिए ये वीडियो देखना आप सबके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। इसमें मैं डिटेलिंग एकदम इजीली दिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि जो आर्ट में इंटरेस्ट है उन लोगों को मदद मिल सके। थैंक यू फॉर द वॉचिंग।